दोस्तों ये आईफोन 15 है। इसका बैक ग्लास चेंज होने आया है, ये देख रहे हो। इसका कैमरा लेंस भी चेंज होगा। ये टाइप सी पोर्ट है। इसका बैक ग्लास चेंज होगा, एकदम ओरिजिनल गैस किट के साथ लगवाएं। बेस्ट प्राइस में। जिस भाई को भी आईफोन कोई सा भी रिपेयर करवाना हो, मेरे नंबर पे कंटेक्ट करें और अपने भाई को फॉलो करें। आईफोन 15 प्रो बैक ग्लास चेंज एकदम ओरिजिनल।